Hello everyone, I welcome you to PPSC Learning. Today we are going to read the poem 3rd of the Flamingo book of class 12th. The name of the poem is Keeping Quiet, composed by Pablo Neruda. In this part of video, we are going to have the explanation of this poem along with the literary devices with the difficult words meaning. Let's look at very first about the poet. Here this image is of Pablo Neruda. Let's know about him. About the poet Pablo Neruda. Pablo Neruda was the pen name and later legal name of the Chilean poet, diplomat and politician Neftali Ricardo Reyes Basalto, born on July 12, 1904, September 23, 1973. Pablo Neruda, ye ek pen name tha. It was the false name. He had used this name for the literary work. And later, he kept his legal name. इन्होंने अपना एक legal name रखा of the Chilean poet, diplomat and politician. और ये poet बने और एक politician बने. इनका जो legal name था वो क्या था? Neftali Ricardo Reyes Basalto. And he was born on July 12, 1904. He passed away on September 23, 1973. He derived his pen name from the jazz poet Jan Neruda. इन्होंने जो अपना पेन नेम रखा वो जैज एक जैज पोएट थे जैन नेरुदा, उनके नेम से इन्होंने लिया अपना पेन नेम. नेरुदा बिकेम नोन एज अ पोएट व्हेन ही वाज 10 इयर्स ओल्ड. नेरुदा जो है वो पोएट बन चुके थे जब वो महज 10 साल के ही थे. ही रोट इन वैरायटी ऑफ स्टाइल्स इंक्लूडिंग सरियलिस्ट पोएम्स, हिस्टोरिकल इपिक्स, इरोटिकली चार्ज्ड लव पोएम्स सच एज द वंस इन द कलेक्शन 20 लव पोएम्स एंड अ सॉन्ग ऑफ डिस्पेयर. सरियलिस्ट here surrealist poem means that poet Pablo Neruda has represented unconscious thoughts and dreams of human beings in his poem. So he wrote in a variety of styles. इन्होंने बहुत ही अलग अलग variety styles में अपनी poem को लिखा. कुछ historical epics हैं, कुछ ऐसी poem जो unconscious thoughts and dreams को जो है represent करती हैं, and some erotically charged love poems and some of the poems they are pleasantly and superficially exciting on themes. He has written that collection of the poem. The name of the collection of those poems is 20 Love Poems and a Song of Despair. It was published in 1942. He wrote over 140 poems. इन्होंने 140 poems से ज़्यादा लिखा हुआ है. In 1971, Neruda won the Nobel Prize of Literature. और 1971 में इनको नोबल प्राइज ऑफ लिटरेचर मिला. अबाउट द पोम, द पोम वॉज ओरिजिनली रिटन इन स्पेनिश. ये पोएम जो है पहले ओरिजिनली स्पेनिश में लिखी गई थी. द एसेंस ऑफ दिस पोम इज बेस्ड ऑन इंट्रोस्पेक्शन एंड रिट्रोस्पेक्शन. एसेंस दैट मीन्स द मोस्ट वाइटल पार्ट ऑफ आइडिया. इस पोम का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आइडिया है वो है इंट्रोस्पेक्शन. इंट्रोस्पेक्शन दैट मीन्स व्हेन यू सेल्फ एग्जामिन योरसेल्फ, दैट इज इंट्रोस्पेक्शन. तो ये जो है पोयम सेल्फ एग्जामिनेशन पर बेस्ड है और रिट्रोस्पेक्शन पे बेस्ड है. रिट्रोस्पेक्शन मीन्स द मेमोरी फॉर एक्सपीरियंस दैट आर पास्ट, जो पास्ट की मेमोरीज हैं उसके बारे में सोचना. तो इंट्रोस्पेक्शन और रिट्रोस्पेक्शन पे ये पोयम बेस्ड है. द पोयम इज रिटन इन फ्री वर्स. ये पोयम जो है फ्री वर्स में लिखी गई है. फ्री वर्स इट मीन्स देर इज़ नो राइमिंग स्कीम इन द पोम. इट डज नॉट फॉलो एनी राइम स्कीम. इसमें कोई राइमिंग स्कीम नहीं होती. द पोएट स्ट्रेसेस अमॉन being quiet and harmless to the human beings, animals and environment. और poet जो है इस poem में stress करता है, enforce करता है कि हमें कभी कभी शांत होना चाहिए, harmless, we should not harm to any human beings, animals and our environment, जो हमारी earth planet है इसको हमें destroy या harm नहीं पहुँचाना चाहिए. Theme of this poem, it is basically an anti-war poem. ये anti-war poem है जो कि war के against है. The poet is deeply concerned about violence. Poet जो है इसमें बहुत ज़्यादा concerned दिखाई देता है about the violence, cruelty to animals, animals के against cruelty and plight of manual workers. और जो manual workers हैं उनके जो promises हैं, उनके जो pledge हैं of manual workers. The poet offers a very simple solution to many of our social, political and religious problems. और यहाँ पर poet जो है बहुत सारे suggestions देता है
और सोल्यूशंस देता है ऑफ सोशल पॉलिटिकल एंड रिलीजियस प्रॉब्लम के लिए। द सोल्यूशन इज सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन, और ये सोल्यूशन क्या है कि हम अपना सेल्फ एग्जामिनेशन करें, हम सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट करें, मतलब अपने अंतर्मन में खुद झांक कर देखें कि हम कितने गलत हैं। दिस इज द सोल्यूशन ऑफ ऑल द प्रॉब्लम्स विच द पोएट हैज रेज्ड इन द पोम। लेट्स रीड द पोम। द पोम टाइटल इज कीपिंग क्वाइट। इन द बिगिनिंग ऑफ द पोम अबाउट द पोएट इज गिवन। Although we had discussed about the poet, but let me tell you once again about the poet. Pablo Neruda, he was born in the year 1904 and he was passed away in the year 1973. It is the pen name of Neftali Ricardo Reyes Basolto, who was born in the town of Parral in Chile. Pen name, it means he used this name for his literary work, although it is not real name. ये इनका रियल नेम नहीं है, ये लिटरेरी वर्क जब लिखते हैं तब इस नाम का यूज करते हैं। इनका रियल नेम क्या है? नेफ्ताली रिकार्डो रेयस बसोल्टो। ही वॉज बॉर्न इन द टाउन ऑफ पैरल। इनका पैरल शहर में जन्म हुआ था जो कि चिली में है। नेरुदास पोएम आर फुल ऑफ ईजली अंडरस्टूड इमेजेस विच मेक देम नो लेस ब्यूटिफुल। नेरुदा की जो पोएम है वो बहुत ही ईजली समझी जा सकती है, विच मेक देम नो लेस ब्यूटिफुल। नो लेस का यहाँ पर कोई यूज़ नहीं है, अननेसेसरी यूज हुआ है नो लेस को रिमूव करके, विच मेक देम ब्यूटिफुल। तो इनकी पोएम में बहुत ही आसान शब्दों का यूज होता है जिसको बहुत ही आसानी से समझा जा सकता है और जो इसको बहुत ही ब्यूटिफुल बनाता है। ही वन द नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर इन द ईयर 1971। इन्होंने नोबेल प्राइज जो है वन किया, इन्होंने ही वॉज अवॉर्डेड विद द नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर। अपने लिटरेचर वर्क के लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया इन द ईयर 1971। In this poem, Neruda talks about the necessity of quiet introspection and creating a feeling of mutual understanding among human beings. इस poem में Neruda ने जो है बात की है necessity of quiet की, जो है हमें शांत रहने की क्यों आवश्यकता है, और introspection मतलब क्या होता है आत्मचिंतन, and creating a feeling of mutual understanding, और यहाँ पर वो create किए हुए हैं एक feeling of mutual understanding among human beings, कि human beings के बीच में कैसे एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, आपस में कैसे एक भाईचारा, एक समझौता कैसे होना चाहिए, इसको बनाने की उन्होंने कोशिश की है। तो द पोएम कीपिंग क्वाइट रिटन बाय पैब्लो नेरुदा डिस्कसेस द नीड ऑफ मेंटेनिंग पीस एंड साइलेंस। यहाँ पे क्या डिस्कस किया गया कि हमें शांति की व्यवस्था या शांति का माहौल हमें क्यों बनाना है। ही स्ट्रेसेस अपॉन बीइंग क्वाइट एंड हार्मलेस टू द ह्यूमन बीइंग्स एनिमल्स एंड एनवायरनमेंट। और ये इस पोएम में जब दबाव देते हैं कि ह्यूमन बींग्स को जो है एनिमल्स के अगेंस्ट और एनवायरनमेंट के अगेंस्ट कोई ऐसी वर्क नहीं करना जो हार्मलेस हो। ही सजेस्ट दैट इन ऑर्डर टू मेंटेन पीस एंड हार्मनी। और इस पोएम में उन्होंने सजेस्ट भी किया है कि हमें पीस मेंटेन करना और हार्मनी, एक सांप्रदायिक सौहार्द बनाकर रहना है। और अब ये रिक्वायर्ड है कि हम जो हम हानि पहुँचा रहे हैं अपने वातावरण को, अपने पर्यावरण को और जीव जंतुओं को, जो भी हानि पहुंचा रहे हैं, वी शुड स्टॉप डूइंग दैट। हमें उसे स्टॉप करना चाहिए एंड वी शुड इंट्रोस्पेक्ट आवरसेल्व्स। और हमें इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए, आत्ममनन करना चाहिए, चिंतन करना चाहिए कि हम जो भी चीज़ें कर रहे हैं जीव जंतुओं के लिए, पर्यावरण के लिए, वो कहीं ना कहीं हमें डेंजर में ला रहा है। और जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग, ऐसे बहुत सारे जो है इशूज़ हैं जो हमारे पर्यावरण को, हमारे इस अर्थ प्लैनेट को डेंजर में डाल रहे हैं। तो ये समय है कि जहाँ पर हमें रुक करके आत्मचिंतन करना चाहिए। पोएम जो है बहुत ही रेलिवेंट है इस समय करंट सिचुएशंस को लेकर के भी। अगर हम करंट सिचुएशन देखें तो कहीं ना कहीं जो है ह्यूमन बीइंग ने कुछ इतना ज़्यादा हार्म पहुँचाया इस एनवायरनमेंट को, जिससे अब जो है बहुत सारे उसके साइड इफ़ेक्ट जो होते हैं, साइड इफ़ेक्ट हम कह सकते हैं उसका जो ड्रॉबैक है वो हमें देखने को मिल रहा है। जिस तरह से हमने पर्यावरण को, उसको हमने हार्म किया है, अब उसका रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। तो ये पोएम कहीं ना कहीं इस सिनेरियो को, जो प्रेजेंट सिनेरियो है, उसको भी हम को रिलेट कर सकते हैं। लेट्स रीड द पोएम। बिफोर यू रीड दे आर कपल ऑफ क्वेश्चन। व्हाट डज द टाइटल ऑफ द पोएम सजेस्ट टू यू। इस पोएम का जो टाइटल है कीपिंग क्वाइट, वो आपको क्या एक सजेस्ट करता है, और व्हाट डू यू थिंक द पोएम इज़ अबाउट। और आप क्या समझते हैं इस पोएम की, ये पोएम किस चीज़ के बारे में है। तो पहले ही यहाँ पर दे दिया गया है कि हमें जो है इंट्रोस्पेक्ट करना है और पीस और क्वाइट, मतलब एक पीस और साइलेंस बना के रखना है। तो इट इज़ गिवन ऑलरेडी।
तो देखते हैं पोएम में, उसके बाद जो ये दो क्वेश्चंस हैं इसको भी आंसर करेंगे. एंड बिफोर रीडिंग द पोएम आई वुड लाइक टू टेल यू दिस पोएम इज रिटन इन फ्री वर्स, इट डज नॉट फॉलो एनी राइम स्कीम, इसमें कोई राइम स्कीम नहीं है, फ्री वर्स में लिखी गई है. सो हियर इन द फर्स्ट लाइन, नाउ वी विल काउंट टू 12 एंड वी विल ऑल कीप स्टिल. इट मीन्स हियर द पोएट इज आस्किंग टू अस, हम लोगों से रीडर से वो पूछता कहता है कि वी हैव टू काउंट अप टू 12 इन आर माइंड, हमें जो है अपने माइंड में जो है 12 तक काउंट करना है. वी विल ऑल कीप स्टिल और 12, जैसे क्या होता है कि कभी कभी हम बहुत ज़्यादा एंगर में होते हैं तो कहा जाता है कि जो है काउंट डाउन करते हैं 10 से 1 तक, तो 10, 9, 8, 7, तो उसके बाद जैसे ये काउंट डाउन करा रहा है पोएट यहाँ पे और कहता है कि उसके बाद फिर हमें शांत हो जाना है. तो यहाँ पे पोएट जो है वो अपने रीडर से कहता है कि जो है 12 तक जो है आपको काउंट करना है इन योर माइंड एंड देन यू हैव टू बी काम एंड स्टिल, तब आपको एकदम शांत हो जाना है. यहाँ पे जो 12 नंबर है दैट रिप्रेजेंट्स द आवर्स ऑफ द डे और द मंथ्स ऑफ द ईयर. आवर्स ऑफ द डे मतलब क्या होता है, जैसे 1 AM से लेकर के 12 PM तक होता है, फिर उसके बाद 1 PM से लेकर के 12 जो है वो AM तक होता है. तो इस तरह से जो है मतलब 12 PM से लेकर के 12 AM तक का जो टाइम होता है, तो इस तरह से मतलब 12 आवर्स होते हैं, एक AM एंटी मेरिडियन और पोस्ट मेरिडियन में 12 आवर्स, और टोटल 24 होते हैं और वो 12 में डिवाइडेड होते हैं. तो यहाँ पे जो 12 है दैट रेफर्स द आवर्स ऑफ द डे और द मंथ ऑफ अ ईयर, या साल के जो है 12 महीने. तो यहाँ पे पोएट जो है वो सबसे रिक्वेस्ट करता है, जितने भी रीडर्स हैं उनसे कहता है कि आप 12 तक काउंट करिए अपने माइंड में एंड थोड़ी समय के लिए रुक जाइए. फिर आगे क्या कहते हैं, फॉर वंस ऑन द फेस ऑफ द अर्थ लेट्स नॉट स्पीक इन एनी लैंग्वेज, लेट्स स्टॉप फॉर 1 सेकेंड एंड नॉट मूव आर आर्म सो मच. तो यहाँ पे क्या है कि फॉर वंस ऑन द फेस ऑफ द अर्थ, तो ऑन द फेस ऑफ द अर्थ यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि दैट मीन्स होल वर्ल्ड, ऑन द फेस ऑफ द अर्थ दैट रिप्रेजेंट द होल वर्ल्ड, तो ये जो है पूरे वर्ल्ड को जो है रिप्रेजेंट करता है. लेट्स नॉट स्पीक एनी लैंग्वेज, तो यहाँ पे पोएट कह रहा है कि ही वॉन्ट्स एवरी वन नॉट टू स्पीक एनी लैंग्वेज. यहाँ पे पोएट जो है सबसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि मतलब पूरे वर्ल्ड में, पूरे संसार में जो है जितने भी लोग हैं वो किसी भी लैंग्वेज को ना बोलें, सब एकदम शांत हो जाएं. लेट्स स्टॉप फॉर 1 सेकेंड एंड नॉट मूव आर आर्म सो मच. और फिर आगे पोएट कहता है कि हम सभी को जो है, क्योंकि जो डिफरेंट लैंग्वेज हैं, जब हम डिफरेंट लैंग्वेज अर्थ के डिफरेंट पार्ट्स में डिफरेंट लैंग्वेज बोली जाती हैं एंड वो क्या करती हैं कि लोगों के बीच में काफ़ी विविधताएं लाती हैं और उनमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होते हैं, काफ़ी ज़्यादा वैरायटी होती है स्पोकन से, और उसमें यूनिटी कहीं ना कहीं डिवाइड होती है. क्योंकि जब हम अपने लैंग्वेज से, जब हमारी लैंग्वेज से कोई एक्वेंटेड नहीं होता है तो दैट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड दैट पीपल, और ये क्या होता है लोगों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस लाता है. तो जो डिफरेंट लैंग्वेज हैं दैट वो क्या करती हैं, डिफरेंट कल्चर को रिलेट करती हैं, डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स को रिलेट करती हैं और लोगों में बहुत सारा अंतर लाती हैं. तो इसीलिए पोएट यहाँ पर सबसे अर्ज करता है कि नॉट टू स्पीक एनी लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज में बात नहीं करना है. एज वी ऑल नो दैट देयर आर डिफरेंट लैंग्वेजेस स्पोकन इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द अर्थ, जैसे कि हमें पता ही है कि अर्थ के डिफरेंट पार्ट्स में बहुत सारी लैंग्वेज बोली जाती हैं, विच समटाइम्स बिकम अ बैरियर इन आर वे, और जो क्या करती हैं बैरियर का काम करती हैं फॉर पीस, जैसे हमें शांति लाना है तो उसमें एक बैरियर का काम करती हैं. लोग अलग अलग लैंग्वेज को बोलने के बाद उसमें काफ़ी ज़्यादा लोगों में वेरिएशंस आते हैं, काफ़ी डिफरेंसेज आते हैं, इसीलिए पोएट यहाँ पर कहता है कि नॉट टू स्पीक एनी लैंग्वेज एंड नॉट मूव आर आर्म सो मच. और जैसे क्या होता है कि जब हम किसी से आर्ग्यू करते हैं, हम किसी से बात करते हैं तो अपने हैंड को बार बार मूव करते हैं, अपने आर्म्स को मूव करते हैं. तो आर्म्स यहाँ पर दो चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, एक तो हो सकता है कि मतलब एक हमारा फिजिकल पार्ट ऑफ बॉडी है जो हमारा हैंड है, आर्म्स है. तो जब हम आर्म्स को मूव करते हैं बार बार तो हम कहीं ना कहीं किसी से आर्ग्यू करते हैं, झगड़े करते हैं, तो वहाँ पे हम हाथ को ज़्यादा यूज़ करते हैं, साइन लैंग्वेज का यूज़ करते हैं. और एक आर्म्स का मतलब क्या होता है, वेपनरी से इसका रिलेशन है. इट मीन्स क्या होता है, वेपन्स, जैसे जो युद्ध के समय जो आर्म्स होते हैं वेपन्स, उसको रिलेट कर रहा है. तो जब क्या होता है कि वेपन्स कम यूज़ करें, तो यहाँ पे पोएट इसको कहने का मतलब ये है कि वेन वी फाइट टू एनी कंट्री, किसी कंट्री से हम फाइट करते हैं या वॉर के टाइम पे क्या होता है, हम बहुत सारे आर्म्स का यूज़ करते हैं. तो
हम क्या होते हैं कि यहाँ पर एक दूसरे के अगेंस्ट होते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे पोएट ये चाहता है कि हम किसी से झगड़ा ना करें, हम कोई लड़ाई ना लड़ें, और यहाँ पर द पोएट इज़ डिमांडिंग पीस फ्रॉम ऑल ऑफ अस। हम लोगों से क्या मांग रहा है कि हम लोग एकदम शांत रहना चाहिए, कोई लड़ाई झगड़े नहीं करना चाहिए, हाथ को मूव नहीं करना चाहिए, और किसी भी वेपनरी जो भी आइटम्स है उसका यूज़ नहीं करना चाहिए। इट वुड बी एन एग्जॉटिक मूवमेंट विदाउट रस्ट विदाउट इंजिन्स, वी वुड ऑल बी टुगेदर इन अ सडन स्ट्रेंजनेस, फिशरमैन इन द कोल्ड सी वुड नॉट हार्म वेल्स, एंड द मैन गैदरिंग सॉल्ट वुड लुक एट हिज हर्ट हैंड्स। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो ये एग्जॉटिक मूवमेंट मीन्स क्या होगा, दैट इज़ वेरी स्ट्रेंज मूवमेंट, इट वुड बी वेरी अनयूजुअल और रेयर मूवमेंट। ये बहुत ही अनयूजुअल या रेयर मूवमेंट होगा, बिकॉज जब कभी मतलब पूरा संसार शांत हो जाएगा, कोई जो है अपने हैंड मूवमेंट नहीं करेगा, कोई वेपन का यूज़ नहीं करेगा, सभी शांत होकर के सिर्फ शांति की भाषा का प्रयोग करेंगे, तब ये क्या होगा, ये बहुत ही स्ट्रेंज मूवमेंट होगा। इट वुड बी एन एग्जॉटिक मूवमेंट, ये बहुत ही एग्जॉटिक मूवमेंट होगा, बहुत ही स्ट्रेंज मूवमेंट होगा, क्योंकि ऐसा क्या होगा, पहली बार होगा ऐसा जो है, ऐसा पहली बार होगा जहाँ पर सभी लोग जो है शांत होकर के एकदम बिल्कुल दे विल स्टैंड स्टिल एंड दे वुड बी साइलेंट, है ना, सभी क्या होंगे एकदम शांत होंगे और एकदम साइलेंट होंगे। इट वुड बी रेयर सिचुएशन, ये क्या होगा, बहुत ही रेयर सिचुएशन होगी। तो यहाँ पे पोएट ये जब क्या होगा सब लोग शांत हो जाएंगे तो इसको एग्जॉटिक मूवमेंट कह रहा है, दैट वुड बी अ रेयर सिचुएशन। एंड व्हेन विदाउट रश विदाउट इंजन्स, जब क्या होगा कि कोई वहाँ पर देयर वुड बी नो रश, कहीं पे कोई भीड़ भाड़ नहीं होगी, देयर विल बी नो साउंड ऑफ इंजन्स, और कोई इंजन्स कोई मशीन की चलने की आवाज़ नहीं होगी, सब कुछ एकदम शांत हो जाएगा, वहाँ पे कोई इंजन भी मूव नहीं करता रहेगा, कोई भीड़ भाड़ भी नहीं होगी, सभी क्या होंगे बिल्कुल शांत हो जाएंगे। एंड एवरी वन विल बी काम एंड क्वाइट, सभी क्या होंगे काम एंड क्वाइट होंगे, एंड दे वुड बी यूनाइटेड ईच अदर, सभी जो है दे वुड बी यूनाइटेड विथ ईच अदर, सभी जो है एकता के एक बॉन्ड में जो है आ जाएंगे। तो जब क्या होगा सब एकदम शांत हो जाएंगे, इंजन काम करना बंद कर देगा और कोई भीड़ नहीं होगी, सभी एक जगह पर बस खड़े होकर के बिल्कुल शांत रहेंगे। तो ये क्या होगा, ये बहुत ही रेयर बहुत ही स्ट्रेंज एटमॉस्फेयर होगा उस टाइम पे, और बहुत ही रेयर एक मतलब टाइम होगा जो बिल्कुल इसके पहले मतलब एक ऐसी सिचुएशन होगी जो कि कभी पहले नहीं हुई थी। इसीलिए पोएट इसको क्या बोलता है कि बहुत ही रेयर बहुत ही स्ट्रेंज होगी, बहुत एग्जॉटिक होगी। वी वुड ऑल बी टुगेदर इन अ सडन स्ट्रेंजनेस, और ये जो मतलब जब ऐसा एटमॉस्फेयर जो क्रिएट होगा वो क्या होगा बहुत ही स्ट्रेंज होगा, बहुत ही अद्भुत होगा, जो इसके पहले कभी नहीं हुआ है। और आगे कहता है पोएट यहाँ पे, फिशरमैन इन द कोल्ड सी वुड नॉट हार्म वेल्स एंड द मैन गैदरिंग सॉल्ट वुड लुक एट हिज हर्ट हैंड्स। और यहाँ पे फिर आगे पोएट कहता है कि जो फिशरमैन है जो वेल को या जो मतलब एक्वेटिक एनिमल्स हैं जिनको वो मतलब हंट करते हैं, तो जितने भी लोग हैं जो भी इस तरह से हार्म पहुंचाते हैं वो क्या होंगे, वो कुछ समय के लिए रुक जाएंगे, है ना। कोई भी पर्सन जो है नो पर्सन वुड बी हार्मिंग एनी अदर लिविंग बीइंग, कोई भी पर्सन जो एनिमल्स को मारता है फॉर फूड और टू अर्न हिज लिवलीहुड, अपनी लिवलीहुड को मतलब चलाने के लिए जो भी फिशरमैन है मछली को मारते हैं, तो वो सभी क्या होंगे, वो सभी रुक जाएंगे। और जितने भी लोग हैं जो अपने आप को हर्ट करते हैं मतलब अपनी जीविका चलाने के लिए अपने को ही डैमेज करते हैं, तो वो लोग भी क्या होंगे एक समय के लिए रुक जाएंगे, क्योंकि जो गैदर करते हैं वो लोग क्या करते हैं, कहीं ना कहीं अपने हाथ को डैमेज करते हैं, अपने हाथ को ही हर्ट करते हैं। तो जितने भी लोग हैं मतलब ऑल द पीपल हु वर्क एंडलेसली विल गेट सम टाइम टू लुक एट दियर इंजरीज, तो जितने भी लोग हैं जो इंजरीज अपने आप को पहुँचाते हैं, जो इंजरीज एनिमल्स को करते हैं, उन लोगों को टाइम मिल जाएगा कि वो अपने आप को थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्ट कर पाएंगे, अपने लिए आत्मचिंतन कर पाएंगे, मनन कर पाएंगे कि वो क्या क्या जो है हार्म्स पहुँचा रहे हैं, और वो क्या दे विल स्टॉप डूइंग द हार्म लाइक वेल्स इन द सी। जैसे क्या होता है फिशरमैन ने तो वेल्स को हार्म पहुंचाना बंद कर देंगे, और तो इस तरह से क्या होगा कि सब लोगों को एक टाइम मिलेगा कि वो क्या चीज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे जो सॉल्ट कलेक्ट कर रहे हैं, जो अपने हैंड्स को ही हर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है कि जैसे हम सभी ह्यूमन बींग क्या कर रहे हैं, हम लोग मटेरियलिस्टिक हो गए, मटेरियलिस्टिक एज में क्या कर रहे हैं कि टू अटेन द मनी, मनी को अटेन करने के लिए और मटेरियलिस्टिक थिंग्स को अटेन करने के लिए हम कहीं ना कहीं भूल चुके हैं अपने एनवायरनमेंट को, अपने पर्यावरण को, कि हमें अर्थ प्लैनेट को भी बचाना है। तो इस तरह से जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है और
इतने सारे जो मतलब एक नेचुरल कैलमिटीज़ हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं उसके लिए हम ही रिस्पॉन्सिबल हैं। तो कहीं ना कहीं हम क्या कर रहे हैं, अपने आप को ही एंडेंजर्ड में रख रहे हैं, हम कहीं ना कहीं अपने आप को ही पेरिल वर्ल्ड की तरफ ले जा रहे हैं। तो एक हमें वहाँ पे टाइम मिलेगा कि हम इंट्रोस्पेक्ट करें कि हम कितना ज़्यादा अर्थ को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, ये हमें इसके लिए टाइम मिलेगा। तो इस स्टैंजा में क्या हुआ था कि फिशरमैन इन द कोल्ड सी, जब क्या होगा हर जगह साइलेंट होगा तो फिशरमैन जो है वो वेल्स को हार्म नहीं करेगा, और जो लोग अपने आप को ही हार्म कर रहे थे, जो अपने हैंड को ही हार्म कर रहे थे, वो लोग उन लोगों को भी टाइम मिल जाएगा। सॉल्ट जो गैदरर है, जो सॉल्ट को गैदर करते हैं, वो उनको टाइम मिलेगा कि वो कुछ समय अपने लिए आत्मचिंतन कर पाएंगे। मूविंग टू द नेक्स्ट पेज, दोज हु प्रिपेयर ग्रीन वॉर्स, वॉर्स विद गैस, वॉर्स विद फायर, विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स, वुड पुट ऑन क्लीन क्लॉथ्स एंड वॉक अबाउट विद दियर ब्रदर्स इन द शेड डूइंग नथिंग। दोज हु प्रिपेयर ग्रीन वॉर्स, सो हियर ग्रीन वॉर्स दैट मीन्स द एक्ट ऑफ एक्सप्लॉइटिंग नेचर, जो हम नेचर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, इस नेचर को जो हम मतलब उसको डेट्यूरेट उसमें चीज़ों को कर रहे हैं, जैसे कि माइनिंग हुआ, डिफॉरेस्ट्रेशन हुआ, तो हम इस तरह से माइनिंग, डिफॉरेस्ट्रेशन, ये सब चीज़ों को करके हम क्या कर रहे हैं कि इस नेचर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो यही क्या हुआ, ग्रीन वॉर्स है ना, ग्रीन वॉर्स, तो द एक्ट ऑफ एक्सप्लॉइटिंग द नेचर, तो इसे क्या बोलते हैं, ग्रीन वॉर्स। और वॉर्स विद गैस, वॉर्स विद गैस में होता है वॉर विद केमिकल, जैसे केमिकल वेपन जो बनते हैं, अभी जैसे कि एक बहुत ही लाइव एग्जांपल है इस टाइम कि चाइना में जो है वो केमिकल वेपन का ही यूज़ कर रहे थे, जहाँ पे इस तरह का वायरस जो है वहाँ पे एक जनरेट हुआ। तो मे बी ऐसे जो है हियर से है, लोगों में कहीं सुना ऐसे चल रही है कि जो है ऐसा हुआ है, तो लोग जो है केमिकल वेपन का यूज़ कर रहे हैं, रासायनिक हथियारों का यूज़ कर रहे हैं, और ये जो वॉर विद गैस हो रहा है, इस तरह से जो केमिकल वेपन्स का यूज़ कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इससे क्या होगी, जो केमिकल वेपन्स हैं जो सोल्जर्स यूज़ करेंगे, तो सोल्जर्स भी उससे जो है हार्म्ड होंगे, और जिस भी कंट्री में जो है उसका मतलब जहाँ भी जिस कंट्री पे वो फायर किया जाएगा, वो कंट्री तो डिस्ट्रॉय होगी, उस कंट्री में तो बहुत सारे ह्यूमन लॉसेज होंगे और प्रॉपर्टी लॉस होगी। तो इस तरह से जो मतलब वी आर डैमेजिंग द एनवायरनमेंट, द पोएट इज़ आस्किंग एवरीवन टू स्टॉप दोज एक्टिविटीज़ विच आर डैमेजिंग द एनवायरनमेंट। तो दोज हु प्रिपेयर ग्रीन वॉर्स, ऐसे जितने भी लोग हैं हु आर डूइंग द हु आर एक्टिंग टू एक्सप्लॉइट द नेचर, जो नेचर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जो नेचर को एनवायरनमेंट को डैमेज कर रहे हैं, उन सभी से पोएट कहता है कि वो रुक जाएं, और सभी जो है रुक करके जितने भी ह्यूमन बीइंग्स हैं हु आर मेकिंग मनी बाई डैमेजिंग द एनवायरनमेंट विद देयर एक्टिविटीज़ लाइक माइनिंग, डिफॉरेस्ट्रेशन, केमिकल वेस्ट का यूज़ करके जो रिवर में डिस्पोज कर दिया रहा है केमिकल वेस्ट, इस तरह से जितने लोग मतलब एनवायरनमेंट को लॉस पहुंचा रहे हैं, उन सभी को पोएट यहाँ पर रुकने के लिए कहता है कि नॉट टू डू सो, है ना, पोएट यहाँ पर कहता है कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। वो रिक्वेस्ट करता है सभी लोगों से कि जो भी वॉर में जो है जैसे केमिकल वेपन का यूज़ कर रहे हैं टू अचीव द विक्ट्री, विक्ट्री को अचीव करने के लिए, विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स, तो जो विक्ट्री को अचीव करने के लिए इस तरह के वेपन्स का यूज़ कर रहे हैं, है ना, वॉर विद फायर, फायर का, अग्निशास्त्र का यूज़ कर रहे हैं, रासायनिक हथियारों का यूज़ कर रहे हैं, तो जितने भी इस तरह के अग्निशास्त्र विद मतलब विद गैस मीन्स क्या होता है रासायनिक हथियार, और वॉर विद फायर्स मीन्स क्या होता है कि जो अग्निशास्त्र का यूज़ कर रहे हैं, जितने भी मतलब विच आर यूजिंग द फायर आर्म्स, जो फायर आर्म्स का यूज़ कर रहे हैं, उन सभी से पोएट कहता है कि अब सब लोग जो है रुक जाओ, है ना, ही आस एवरीबडी टू स्टॉप, है ना, नॉट टू डू सो, वो कहता है कि ऐसा कोई भी मत करो, और क्योंकि जो है जब ये पूरा एनवायरनमेंट डैमेज हो जाएगा और जब इस अर्थ पर कोई लाइफ रहेगी नहीं, तो इस विक्ट्री को इंजॉय कौन करेगा, है ना, जब कोई भी लाइफ मीन्स देर इज़ नो बेनिफिट ऑफ अचीविंग सच विक्ट्री, ऐसी जीत को हासिल करना कोई भी जो है उसका फ़ायदा नहीं है, जहाँ पर कोई भी ना बचे, जहाँ पर उसको मतलब सर्वाइवर मीन्स क्या होता है कि जब कोई सेव ही ना हो, जब कोई लोग बचे ही ना, जीवित ही ना बचें, तो जब लोग बचेंगे ही नहीं, तो विद नो सर्वाइवर्स, जहाँ पे कोई बचेगा ही नहीं, वुड पुट ऑन क्लीन क्लॉथ्स एंड वॉक अबाउट विद डियर ब्रदर्स, तो जब कोई बचेगा नहीं, जीत को जश्न मनाने के लिए कोई बचेगा नहीं, तो ऐसी चीज़ों को हमें नहीं करना चाहिए, और
and would put on clean clothes and walk about with their brothers in the shade doing nothing. तो यहाँ पे क्या होता है, वुड पुट ऑन क्लीन क्लॉथ में होता है कि टू चेंज द आइडिया, है ना। जब यहाँ पर क्या होता है क्लीन क्लॉथ मतलब क्या होता है टू अडॉप्ट न्यू अप्रोच ऑफ लाइफ, है ना। अगर हम मतलब इस वॉर को हम ख़त्म कर दें तो हमारे अंदर क्या होगा, कुछ चेंज आएगा, विल गेट चेंज इन वन सेल्फ। हमारे अंदर क्या होगा कि एक कोई चेंज आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, पुट ऑन क्लीन क्लॉथ्स का मतलब ये होता है कि विल गेट सम चेंज इन आवर पर्सनालिटी, वी अडॉप्ट सम न्यू अप्रोचेज ऑफ लाइफ। हम अपने जीवन में क्या करेंगे, कुछ नई चीज़ें लाएंगे। तो यहाँ पर पोएट कहता है कि ही वॉन्ट्स पीपल टू अडॉप्ट अ न्यू अप्रोच टूवर्ड्स लाइफ। वो लोगों से कहता है, बल्कि है ना, ज़्यादा वो ये चाहता है कि जो लोग हैं वो अपने अंदर कुछ नए तरीके लाएं, जिससे वो जो है जो एनिमी है, जो उनके शत्रु हैं, वो उनके क्या हो, भाई बन जाए, वो उनके मित्र बन जाए। और मित्र बनने के साथ वो क्या होगा, दे विल प्रमोट पीस एंड हारमनी इन द वर्ल्ड। तो इससे क्या होगा कि वो इस संसार में एक पीस, एक शांति का एक संदेश देंगे और एक हारमनी, एक सांप्रदायिक सौहार्द लोगों में बांटेंगे। तो इस तरह से क्या होगा कि जितने भी लोग हैं, पोएट यहाँ पे कहता है कि उनको जो है ग्रीन वार्स नहीं करना चाहिए, ग्रीन वार में से रासायनिक हथियार का यूज़ नहीं करना चाहिए, अग्निशास्त्र का यूज़ नहीं करना चाहिए और केमिकल वेपन का यूज़ नहीं करना चाहिए। और क्योंकि जब इन सब चीज़ों का यूज़ होगा तब यहाँ पर कोई बचेगा ही नहीं, और जब कोई बचेगा नहीं तो इस जीत का जश्न कैसा। इसीलिए हमें बल्कि क्या करना चाहिए, हमें कुछ नई सोच लानी चाहिए जिससे हमारे जीवन में क्या हो, ब्रदरहुड, एक जो है सांप्रदायिक सौहार्द और एक पीस को हम प्रमोट कर सकें। तो हमें ऐसी सोच को विकसित करना चाहिए। दिस वॉज टोल्ड इन दिस स्टैंजा। आई होप यू हैव अंडरस्टूड। Now moving to the next. What I want should not be confused with total inactivity. Life is what it is about. I want no truck with death. If we were not so single-minded about keeping our lives moving and for once could do nothing, perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death. What I want should not be confused. यहाँ पे पोएट जो चाहते हैं, जो लोगों से वो कह रहे हैं, that should not be confused. उसमें जो है कोई confusion नहीं है, है ना। वो मतलब जो भी यहाँ पे लोगों से कह रहे हैं तो मतलब वो कोई भी confusion उसमें नहीं है, that is very clear, है ना। He want to clear to his readers. यहाँ पे क्या होता है कि वो अपने readers को एकदम clear करना चाहते हैं with total inactivity. ये मतलब जो वो रोकने के लिए बोल रहे हैं, जो स्टॉप करने के लिए वो कह रहे हैं इन सब चीज़ों को, इसको वो एकदम क्लैरिफाई करना चाहते हैं। इट मींस ही डज नॉट वांट एनीवन टू बिकम नॉन एक्टिव पर्सन। वो ऐसा मतलब बिल्कुल नहीं चाहते कि सभी नॉन एक्टिव पर्सन बन जाए, बिल्कुल कोई काम धाम ही ना करें, सब आइडल हो जाएँ, सब आलसी हो जाएँ। तो मतलब ऐसा वो नहीं चाहते हैं, वो इसको क्लैरिफाई करना चाहते हैं। वो यहाँ पर ऐसा नहीं कि वो कह रहे हैं कि शांत हो जाओ, खड़े हो जाओ, अपने आर्म्स को मूव ना करो और जो भी तुम्हारी लिवलीहुड है वो सब करना छोड़ दो। तो ऐसा नहीं चाहते कि ही इज़ ट्राइंग टू मेक द पर्सन आइडल, वो आलसी नहीं बनना चाहते। ही वॉन्ट टू क्लैरिफाई इट, इसको वो क्लैरिफाई करना चाहते हैं यहाँ पर। लाइफ इज़ वॉट इट इज़ अबाउट, आई वॉन्ट नो ट्रक विद डेथ। वो किसी को आलसी नहीं बनाना चाहते, किसी को जो है ये नहीं चाहते कि कोई काम ना करें, लेकिन उनका कहने का सेंस ये है, ही सिंपली मीन्स दैट वी शुड स्टॉप एंड सी द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ आर डीड्स। यहाँ पे उनका सिर्फ यही मतलब है कि जो भी कुछ हम कर रहे हैं, कभी कभार हमें रुक करके कुछ समय जो है ये सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, अपने जो कार्यों को हम जो कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा हमें समय देना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं क्या वो ठीक है। तो यहाँ पे पोएट वो चाहते हैं लोगों से कि जो इस तरह से किलिंग हो रही है और फॉर दियर ग्रीड, मतलब अपने ग्रीड के लिए, अपने लालच के लिए, जैसे क्या होता है कि कुछ कंट्रीज़ हैं, पाकिस्तान है, तो ये क्या है, ये उसका ग्रीड है टू एक्सपेंस इट्स टेरिटरीज़, अपनी टेरिटरीज़ को एक्सपेंड करें। तो वो क्या कर रहा है कि उस ग्रीड के लिए लड़ाई लड़ता है। तो यहाँ पे क्या है कि दोनों कंट्री में काफ़ी ज़्यादा जो है डेथ हुआ करती है हर एक ईयर में। तो यहाँ पे उसे रुक करके सोचना चाहिए कि जिस तरह से वो लड़ाई लड़ रहा है, क्या वो एक सही तरीका है, या एक सही तरीका है अपने देशवासियों को बचाने का, क्या एक शांति का कोई रास्ता नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे पोएट यही कहना चाहता है कि जो पीपल कॉन्टीन्यूसली जो वर्क कर रहे हैं इस तरह से, जो हार्म कर रहे हैं एनवायरनमेंट को, जो हार्म कर रहे हैं अपने लोगों की, अपने लोगों के लिए जो उनके कंट्रीमैन हैं, उनको जो है कॉन्टीन्यूसली उनको हार्म कर रहे हैं, तो उनको एक रुक करके यहाँ पर सोचना चाहिए। और इफ़ वी
वर नॉट सो सिंगल माइंडेड, अगर हम सिंगल माइंडेड नहीं है तो. सिंगल माइंडेड मीन्स क्या होता है कि बस डिटरमाइंड है सिर्फ एक चीज़ के लिए कि हमें अपनी टेरिटरी को इंक्रीज़ करना है तो इंक्रीज़ करना है और कुछ भी हो दैट्स इट. तो ये क्या डिटर्मिनेशन है, और ये जो डिटर्मिनेशन है वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा निगेटिव है. तो पोएट यहाँ पे चाहता है कि मतलब हमें थोड़ी देर रुक करके सोचना चाहिए, हमें सिंगल माइंडेड नहीं होना चाहिए, हमें सारे पहलुओं को वी शुड थिंक अपॉन ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ आर डूइंग्स, जो भी हमारे डूइंग्स हैं, जो उसके रिजल्ट हैं, उसके हर एक तरीके से हमें उसको सोचना चाहिए. अबाउट कीपिंग आर लाइफ्स मूविंग, अगर हमें अपने जीवन को आगे बढ़ाना है तो. एंड फॉर वंस कुड डू नथिंग, परहैप्स अ ह्यूज साइलेंस माइट इंटरप्ट दिस सैडनेस ऑफ नेवर अंडरस्टैंडिंग आर सेल्फ एंड ऑफ थ्रेटनिंग आर सेल्फ विद डेथ. और यहाँ पे क्या है कि आगे पोएट ये भी कहता है कि हमें कॉन्टिन्यूसली जो हम काम को कर रहे हैं, जो भी हम टास्क हम कर रहे हैं, विदाउट इवन थिंकिंग अबाउट द रिजल्ट, बिना सोचे समझे अगर हम उस काम को कर रहे हैं तो मीन्स उसका जो रिजल्ट है, उसका जो रिजल्ट है वो अच्छा नहीं होगा. मीन्स जो लोग हैं जो बिना सोचे काम कर रहे हैं, दे आर इन फियर ऑफ डेथ, वो बिना सोचे अगर जो काम को कर रहे हैं उनको कहीं ना कहीं मृत्यु का डर होगा. एंड देयर फोर वॉन्ट टू अचीव मोस्ट ऑफ द थिंग्स बिफोर देयर डेथ. और इसीलिए क्या होगा कि मतलब वो क्या करेंगे कि आप डेथ के पहले ही, जिससे उनकी मृत्यु हो उससे पहले ही वो ज़्यादा चीज़ें एक्वायर कर लें, ज़्यादा चीज़ अचीव कर लें, तो ऐसा वो चाहेंगे. तो इसीलिए पोएट यहाँ पर कहता है कि ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है. टेक सम मोमेंट टू रैलिस ऑन वॉट दे हैव अचीव्ड टिल नाउ, थोड़ा सा समय लीजिए और देखिए कि आपने अभी तक क्या अचीव किया है, आपको क्या अभी तक मिला है. एवरीवन हियर इज़ इन लाइफ लिविंग अ लाइफ इन विच ही वॉन्ट्स टू अचीव वेरियस थिंग्स वन आफ्टर अनदर, और सभी लोग चाहते हैं कि एक के बाद कुछ ना कुछ अचीव करते रहें. इसलिए पोएट यहाँ पर कहता है कि वो अचीव करें, लेकिन अचीव करने के बाद उसको इन्जॉय भी कर सकें. ही शुड बी इन्जॉयड दोज थिंग्स विच ही हैड अचीव्ड. और जब क्या होगा कि अचीव तो कर लिया, लेकिन जो भी डूइंग्स हैं वो हमें क्या कर रही है, वो हमें डेथ की तरफ ले जा रही है और हम उसको इन्जॉय ही नहीं कर पाएंगे, तो ऐसे अचीवमेंट का यूज़ क्या. तो यहाँ पे क्या होगा कि पोएट यही कहता है कि अगर एंड फॉर वंस कुड डू नथिंग परहैप्स अ ह्यूज साइलेंस, अगर मतलब हम मूव करते रहेंगे और बिल्कुल रुक करके कुछ नहीं सोचेंगे, जहाँ पे मतलब हम करते ही जाएंगे, वंस कुड डू नथिंग, और अगर एक बार हम रुक करके कुछ भी नहीं करते हैं, वंस कुड डू नथिंग, हम कुछ भी नहीं करते हैं, परहैप्स अ ह्यूज साइलेंस, शायद वहाँ पर क्या होगा एक शांति आ जाएगी. माइट इंटरप्ट दिस सैडनेस, तो ये जो सैडनेस है जो एकदम चली आ रही है, जहाँ पर हम सोच भी नहीं रहे हैं, तो मीन्स दिस विल हेल्प अस टू स्किप द सैडनेस. अगर हम रुक करके वहाँ शांत हो जाते हैं, थोड़ी देर के लिए इंट्रोस्पेक्ट करते हैं, तो हम ये सैडनेस जो हमें सैडनेस है, जो हमारे हमेशा हम दुखी रहते हैं कि हमें ज़्यादा ज़्यादा अचीव करना है, नहीं तो डेथ हो जाएगी, नहीं तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, तो ये जो हमारे लाइफ्स में इतना ज़्यादा एक स्ट्रेस है, तो हम इसको स्किप कर पाएंगे. एंड ऑफ थ्रेटनिंग आरसेल विद डेथ, और कहीं ना कहीं हम क्या करेंगे कि जो सैडनेस है ऑफ नॉट इन्जॉइंग, जो हम चीज़ों को इन्जॉय नहीं कर रहे हैं, वट वी हैव अचीव, जो भी हमने अचीव किया है, एंड ग्रीड टू अचीव, और जो हम क्या है हमेशा एक लालच होता है वो क्या होता है उसके लिए हम परेशान रहते हैं, तो हम क्या होगा इसको जो है स्किप कर पाएंगे. एंड ऑफ थ्रेटनिंग आर सेल्फ विद डेथ, और जो एक मृत्यु की हमें जो हमेशा डर लगा रहता है, थ्रेटनिंग इसका होगा फियर, और जो हमें एक मृत्यु का जो डर लगा रहता है उसको हम थोड़ा सा उससे दूर हो पाएंगे, क्योंकि हम इसको अभी तक कभी कभी इसको समझे ही नहीं थे. अभी हमने जो है माइट इंटरप्ट द सैडनेस, ये क्या होगा जब हम शांत हो जाएंगे तो जो सैडनेस है वो दूर होगी. एंड ऑफ नेवर अंडरस्टैंडिंग आर सेल्फ, क्योंकि इसके पहले हमने कभी भी अपने आप को समझा ही नहीं. एंड ऑफ थ्रेटनिंग आर सेल्फ विद डेथ, और हमने क्या किया सिर्फ अपने आप को डराया है डेथ से कि डेथ हो जाएगी तो हम इसके पहले हमें ये कर लेना चाहिए वो कर लेना चाहिए. तो बिफोर डेथ लोग जो है एकदम बिल्कुल उस भीड़ में दौड़ते रहते हैं और वो कितना दा हार्म करते हैं, और लास्ट में क्या होता है कि जो भी वो अचीव करते हैं उसको इंजॉय भी नहीं कर पाते हैं और वो चले जाते हैं. तो इसलिए पोएट यहाँ पे कहता है कि हमें इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए, हमें रुक करके सोचना चाहिए कि जो भी कुछ हम कर रहे हैं उसका रिजल्ट क्या होगा और वो सही है कि नहीं. परहैप्स द अर्थ कैन टीच अस एज वेन एवरी थिंग सीम्स डेड एंड लेटर प्रूव्स टू बी अलाइव, नाउ आई विल काउंट अप टू 12 एंड यू कीप क्वाइट एंड आई विल गो. तो यहाँ पे पोएट हमें फिर से सजेस्ट कर रहे हैं टू मीन्स कि जैसे कि अर्थ क्या होती है, परहैप्स द अर्थ कैन टीच अस, यहाँ पे कहते हैं कि अर्थ शायद हमें जो है समझा सकती है, क्योंकि अर्थ में क्या होता है कि अर्थ दैट अंडरगोज
दैट अंडर गोज विद द चेंज. वहाँ पे क्या होते हैं, बहुत सारे चेंजेस होते हैं. विंटर होता है, विंटर में सारी चीज़ क्या होती है, फ्रीज हो जाती हैं, लाइफलेस हो जाती हैं. उसके बाद कुछ समय बाद जो है क्या होता है, सीजन चेंज होता है और फिर वहाँ पे स्प्रिंग वेदर आता है, स्प्रिंग आता है, फिर जो है ऑटम आता है, समर आता है. तो इस तरह से जो है चेंजेस आते रहते हैं. तो यहाँ पे क्या है कि अर्थ हमें शायद समझा सकती है. पोएट हमें ये कहता है कि शायद जो है इसका जो सीख है वो हमें अर्थ दे सकती है, क्योंकि जो है अर्थ में बहुत सारे सीजन चेंज होते हैं. व्हेन एवरीथिंग सीम्स डेड एंड लेटर प्रूव्स टू बी अलाइव. क्योंकि अर्थ पर क्या होता है कि जैसे कुछ सीजन होते हैं जहाँ पर हमें लगता है कि सारी चीज़ डेड हो जाएंगी और फिर से क्या होता है कि फिर से लाइव हो जाती हैं. तो ड्यूरिंग विंटर सीजन क्या होता है, ये सारी चीज़ फ्रीज होती हैं और लाइफलेस हो जाती हैं. लेकिन जैसे सीज़न चेंज होता है, स्प्रिंग सीजन आता है, सभी चीज़ें फिर से लाइव हो जाती हैं, फिर से ट्रीज हरे भरे हो जाते हैं, बर्ड्स जो है चहचहाने लगती हैं, रिवर्स अच्छे से फ्लो करने लगती हैं. तो एवरीथिंग गेट्स लाइफ, सारी चीज़ क्या होती है, जीवित हो जाती हैं. तो यहाँ पर पोएट यही एक एग्जांपल देते हैं कि नेचर हमें ये बताना चाहती है, सारे ह्यूमन बींग्स को ये बताना चाहती है कि वी शुड स्टॉप एंड ट्राई टू जज आर डीड. और हमें जो है यहाँ पर रुक करके सोचना चाहिए और देखना चाहिए कि हमारे जो डूइंग्स हैं, हमारे जो डीड्स हैं, वो कितने सही हैं. दे कैन ट्राई एंड मेक देयर लाइफ बेटर विथ कामनेस पीस. और लोग जो हैं, मीन्स पीपल कैन ट्राई एंड मेक देयर लाइफ बेटर. लोग जो हैं अपने लाइफ को बेटर बना सकते हैं विथ कामनेस एंड पीस, एक शांति के साथ में अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हैं. फाइनली ही एंड्स अप बाय सेइंग दैट नाउ ही विल काउंट अप टू 12. और यहाँ पर भी पोएट कहता है कि अब वो 12 तक काउंटिंग करेगा और 12 काउंट करने के बाद एंड दैट वी ऑल मे बिकम क्वाइट. और जब वो 12 तक काउंट कर लेगा तो सभी क्या होंगे, शांत हो जाएंगे. हियर क्वाइट मीन्स क्या होता है कि टू काम डाउन आवर सेल्फ एंड मूव टूवर्ड्स द पाथ और पीस. क्वाइट का मतलब ये नहीं कि शांत होकर खड़े हो जाना है, इसका मतलब ये है कि हमें शांति के रास्ते पर चलना है. शांति का रास्ता क्या है कि हमें हारमनी मतलब एक सांप्रदायिक सौहार्द बनाना है लोगों के बीच में. और इस मतलब काउंटिंग करने के बाद, 12 की काउंटिंग करने के बाद वो चाहता है कि सभी लोग जो है एक शांति का रास्ता अपनाएं, एक ब्रदरहुड और एक अपने आसपास जो है कम्युनल हारमनी बना के रखें, कोई किसी से झगड़ा ना करे, इस एनवायरनमेंट को हार्म ना पहुंचाए और अपनी डूइंग्स के बारे में ज़रूर सोचे कि जो भी कुछ कर रहा है वो उसमें अपने मतलब अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करे, आत्मचिंतन ज़रूर करे कि जो भी कोई वर्क वो कर रहा है, कोई भी पर्सन, वो क्या मैसेज देना चाहता है, वो अपने लाइफ में किस तरह से आगे बढ़ रहा है, वो पीस के डायरेक्शन पे है कि नहीं है. तो इन सब चीज़ों को इंट्रोस्पेक्ट ज़रूर करें. दिस वॉज ऑल अबाउट दिस पोएम. लेट्स डिस्कस द पोएटिक डिवाइसेस इन ऑल दिस स्टैंजा. सो वेरी फर्स्ट विल मूव टू द फर्स्ट पेज. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं फर्स्ट स्टैंजा को. वेरी फर्स्ट वील लुक एट द मीन्स एट द फर्स्ट लाइन. वी विल वी आर फाइंडिंग द फर्स्ट एंड सेकेंड लाइन. सो हियर इज़ अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. जब भी कोई जो है कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होता है तो वहाँ पे हम क्या वहाँ पे कौन सी डिवाइस होती है, एलिट्रेशन होती है. डब्ल्यू साउंड इज बींग रिपीटेड हियर, दैट्स वाई हियर इज अ एलिट्रेशन. सो द रिपीटेशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड एट द स्टार्ट ऑफ टू वर्ड्स, जो है दो वर्ड्स के स्टार्टिंग में ही, जो कि बहुत ही क्लोजली प्लेस्ड हैं. जैसे वी विल फर्स्ट लाइन में है और सेकंड लाइन में भी वी विल का यूज हुआ है, तो देयर इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. और जहाँ भी आपको ऐसे कोई भी स्टैंजा में ऐसा दिखाई देता है कि जहाँ पर एलिट्रेशन मतलब जहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रहा है तो वहाँ पे एलिट्रेशन होगा. द नेक्स्ट डिवाइस इज हियर एनाफोरा. यहाँ पे लेट्स नॉट फोर्थ लाइन और फिफ्थ लाइन में अगर हम देखें तो यहाँ पे लेट्स नॉट लेट्स स्टॉप, तो लेट्स से ही स्टार्ट हो रहा है. तो जब भी कभी दो कॉन्जिक्यूटिव लाइन्स में सेम वर्ड से स्टार्टिंग हो तो वहाँ पे क्या होता है, एनाफोरा होता है. तो यहाँ पे एनाफोरा डिवाइस यूज की गई है फोर्थ और फिफ्थ लाइन में, क्योंकि लेट्स से दोनों लाइनें स्टार्ट हो रही हैं. देयरफॉर हियर इज द डिवाइस ऑफ एनाफोरा. दिस डिवाइस ऑफ एजोनेंस. एजोनेंस का यूज हुआ है, जैसे कि वर्ड है क्या कहते हैं, नाउ विल काउंट टू 12. तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ओ साउंड का और ई साउंड का ज़्यादा रिपीटेशन हो रहा है. तो जब भी कभी जो क्लोजली प्लेस्ड वर्ड्स होते हैं अगर उसमें वॉवल साउंड रिपीट हो, जैसे ए ई आई ओ यू, ऐसे साउंड अगर रिपीट हो रहे हैं तो वहाँ पे कौन सी डिवाइस होगी, एसोनेंस. इसी का जस्ट अपोजिट है कॉन्सोनेंस. तो कॉन्सोनेंस में क्या होगा कि अगर वहाँ पर आपका कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रहा है किसी भी वर्ड्स के बीच में और वो जो है फ्रिक्वेंट है वो लेटर, तो वहाँ पे क्या होगा, कॉन्सोनेंस डिवाइस का यूज़ हुआ रहेगा. तो हियर वी आर फाइंडिंग द एसोनेंस. मूविंग टू द सेकेंड स्टैंजा.
it would be an exotic movement to the hands. Here we are finding the literary devices like alliteration. We'll finding we would. यहाँ पे वी वुड में जो है, जैसे थर्ड लाइन में वी वुड का यूज़ किया गया, तो डब्ल्यू साउंड रिपीट हो रहा है. देयर फोर ही इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. एंड वी आर ऑल्सो फाइंडिंग सडन स्ट्रेंजनेस. तो सडन स्ट्रेंजनेस में भी यूज हो रहा है फोर्थ लाइन में. तो यहाँ पे एस साउंड रिपीट हो रहा है, तो देयर इज हियर इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. हर्ट हैंड्स में भी यूज हो रहा है लास्ट लाइन, तो वहाँ भी एस साउंड रिपीट हो रहा है, सो देयर इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. मूविंग टू द नेक्स्ट पेज. सो वॉर्स विथ, यहाँ पे वॉर्स, वॉर्स विथ गैस. सेकेंड लाइन में देखें तो यहाँ पे डब्ल्यू साउंड रिपीट हो रहा है, सो देयर इज अगेन डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. क्लीन क्लॉथ्स में भी जो है, जो आपकी क्लीन क्लॉथ्स फोर्थ लाइन है, वहाँ पे सी साउंड रिपीट हो रहा है, सो देयर इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. वी आर ऑल्सो फाइंडिंग रेपिटेशन ऑफ द वर्ड लाइक वॉर, वॉर. यहाँ पे वॉर्स, वॉर्स यूज हुआ है फर्स्ट और सेकेंड लाइन में. तो वॉर्स, वॉर्स जब कोई भी मतलब लाइन में, जहाँ पर एक ही लाइन में अगर कोई एक वर्ड बार बार रिपीट हुआ, तो वहाँ पे कौन सी डिवाइस होती है? रेपिटेशन. इसका नाम ही रिपीट है, तो रिपिटेशन मीन्स होगा जहाँ पे एक ही वर्ड को दो बार यूज़ किया गया हो, तो वहाँ पे कौन सी डिवाइस होती है? रेपिटेशन. सो द वॉर्स वर्ड इज रिपीटेड हियर ट्वाइस, देयर फोर हियर इज अ डिवाइस ऑफ रेपिटेशन. वी आर ऑल्सो फाइंडिंग एसोनेंस, यूज ऑफ वॉवल साउंड इन द वर्ड लाइक विक्ट्री विथ नो, सर्वाइवर्स वुड पुट ऑन क्लीन क्लॉथ्स एंड वॉक अबाउट विद देयर ब्रदर्स. तो यहाँ अगर आप देखिए तो ओ साउंड बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट है इन सारे वर्ड्स में, अबाउट में, ब्रदर्स में, वुड ऑन में, क्लॉथ्स में. तो ओ साउंड बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट है, देयरफॉर ही इज अ डिवाइस ऑफ एसोनेंस. मूविंग टू द फोर्थ स्टैंजा. हियर लाइक व्हाट आई वांट शुड नॉट बी टू द डेथ. तो हियर द पोएटिक डिवाइसेज विच आर यूज हियर लाइक एलिट्रेशन, एलिट्रेशन का यूज हुआ है. इफ वी लुक एट द 1, 2, 3, 4, 5, 6 लाइन में देखें तो इफ वी वर नॉट, तो वी वर में डब्लू वर्ड जो है रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पर डब्लू साउंड रिपीट हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर क्या है? एलिट्रेशन. एलिट्रेशन और कंसोनेंस में थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि एलिट्रेशन में जो वर्ड मतलब कॉन्सोनेंट जो साउंड होगा वो वर्ड के बिगनिंग में होगा, और जो वर्ड्स होंगे वो क्लोजली प्लेस्ड होंगे. और कॉन्सोनेंस में क्या होगा कि जो कॉन्सोनेंट साउंड होगा वो वर्ड के बीच में होगा, तो वहाँ पर जो है कॉन्सोनेंस डिवाइस होती है. तो यहाँ पे क्या है कि जो कॉन्सोनेंट साउंड है वो वर्ड के बिगनिंग में है, वी वर. और सो सिंगल जो वर्ड यूज हुआ है, सो सिंगल भी जो है यहाँ पर एस साउंड रिपीट हो रहा है इन द सेम लाइन, इसी सेम लाइन में. तो वहाँ भी जो है सिक्स लाइन में ही वहाँ पे एस साउंड रिपीट हो रहा है सो सिंगल में, तो देयर इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन. वी आर ऑल्सो फाइंडिंग इनजैबमेंट. जब क्या होता है कि मीन्स हियर इन द लाइन एंड फॉर वंस कुड परहैप्स अ ह्यूज साइलेंस ऑफ थ्रेटनिंग आरसेल्फ विथ डेथ. तो ये पूरी लाइन जो है यहाँ से इफ वी वर नॉट सो सिंगल माइंडेड से लेकर के डेथ तक, देर इज नो फुल स्टॉप. वहाँ पे कोई फुल स्टॉप नहीं है, पूरा एक सिंगल सेंटेंस है. तो दैट्स वाई हियर इज अ डिवाइस ऑफ इनजैबमेंट. इनजैबमेंट मीन्स क्या होता है कि जब हम कोई फुल स्टॉप का यूज़ ना करें और लाइन जो है कॉन्टिन्यूज रहे वो कॉन्जिक्यूटिव लाइन्स में, तो देर इज अ डिवाइस ऑफ इनजैबमेंट. वहाँ पे कौन सी डिवाइस होती है? इनजैबमेंट होती है. तो वी आर फाइंडिंग द कॉन्टिन्यूएशन ऑफ द सेंटेंस इन दिस स्टैंजा इफ वी वर से लेकर के डेथ तक, इसलिए यहाँ पर कौन सी डिवाइस है? इनजैबमेंट है. एंड इन द लास्ट फाइव लाइन्स, ऑल्दो देर इज अ नो मीन्स वी आर फाइंडिंग ओनली द एसोनेंस लाइक परहैप्स, अर्थ, कैन, टीच. ए साउंड इज बींग फ्रिक्वेंट हियर, दैट्स अ वॉवल, सो देर फोर देर इज अ डिवाइस ऑफ एसोनेंस. एंड दिस वॉज ऑल अबाउट द पोएटिक डिवाइसेज विच आर यूज्ड इन दिस स्टैंजा.